Hi friends, my name is Ankit. Today I will show you how to download xposed installer. ये लाइफ फ्लेम 7 मोबाइल है। ये देखिए 5.1 लॉलीपॉप LS4006। सबसे पहले हम लोग xposed इंस्टॉलर को इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद फ्लेम वर्क इस पर क्लिक करेंगे और इसको इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद रिबूट हो जाएगा फ़ोन। उसके बाद ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पे फ्लेम वर्क लिखेगा एक्टिवेट। मॉड्यूल्स में होगा आपका ग्रीनिफाई, जो भी मोड वर्जन जिसका यूज़ करना चाहते हैं आप। बट रूटेड मोबाइल के लिए यूज़ आएगा और किसी के लिए नहीं। सेकंड स्टेप, आप अगर अपना कस्टम चेंज करना चाहते हैं आइकन, तो ये MI3 मैंने रखा है, MI5। उसके बाद आप किसी भी रख सकते हैं। उसके बाद ये भी फ्रंट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। फ्रंट स्टाइल के लिए आई फ्रंट आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, ये आई फ्रंट, और बहुत चीज़ें। और मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, मैं हर दिन नए नए वीडियो लाता रहता हूँ।